मिस्टर हयात जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर हयात जी प्लीज अपना फ़ोन को रिसीव करी और बात करें। मिस्टर हयात जी प्लीज अपना फ़ोन को रिसीव करी और बात करें। बहुत ही ज़रूरी बात करनी है आपसे। थोड़ी सी टाइम निकल कर फ़ोन को रिसीव करी और बात करें। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर हयात जी प्लीज पिक